खींचो फिर। लाओ लाओ। तोड़े क्या? तोड़े क्या? निकल गया क्या उसके मुंह से? हाँ लाओ लाओ। मेरे को लगता तोड़ दिया ना। पक्का? तो लाओ लाओ। आसिफ भाई हुक पकड़ के जिस कॉन्फिडेंस से ठहरे हुए अंदर जाओ। हुक देने के लिए खड़ा हूँ। नीचे से नीचे से नीचे से नीचे से। नीचे से नीचे से। तेरी माँ अच्छे लोग हैं, गाली गलौज नहीं करते यार सेकंड टाइम यार। तो